अस विवेक जब देई विधाता, अस विवेक जब देई विधाता, तब तज दोष गुणय मनुराता। काल स्वभाव कर्म बरियाई, भले हूँ प्रकृति बस चुकय भलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं, हंस का सा का मतलब है संत हंस गुण लहें पर पर हरि बार बेकार। गुण रूपी दूध को ग्रहण कर लेते हैं और अवगुण रूपी पानी को छोड़ देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग भी माया के बस में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारे हरिजन जे मिलहि, दल दुख दोष बिमल जसु देहि। सो सुधारी हरिजन जे मिलहि, दल दुख दोष बिमल जसु देहि। खलहु करय भल पाय सुसंगु, मिटयन मलिन स्वभाहु अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। सो सुधारे हरिजन जिम मिलहि, दल दुख दोष बिमल जसु देहि। खलहु करय भल पाय सुसंगु, मिटयन मलिन स्वभाहु अभंगु। लखि सुबेश जग बंचक जेऊ, वेश प्रताप पूजिहि तेऊ। उघरय अंत न होय निबाहु, काल नेम जिम रावण राहु। जो वेशधारी हैं, ठग हैं, उन्हें भी अच्छा साधु का सा भेष बनाए देकर भेष के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे काल नेम रावण और राहु का हाल हुआ। लखि सुबेश जग बंचक जेऊ, वेश प्रताप पूजिहि तेऊ। उघरय अंत न होय निबाहु, काल नेम जिम रावण राहु। कियउ कुबेश साधु सन्मानु, जिम जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगत लाहु, लोकहु वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़य रज पवन प्रसंगा, कीचय मिलय नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गनिगारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है, वही नीच नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियाँ देते हैं। धूम को संगत कारिक होई, लिखिय पुराण मंजुम से सोई।
सोई जल अनल अनिल संघाता, होई जलद जग जीवन दाता। धुएं के कारण धुआं कालिका कहलाता है। वही धुआं सत्संग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भेषज जल पवन पट पाय कुजोग सुजोग, होय कुवस्तु सुवस्तु जग लखय सुलक्षण लोग। ग्रह औषधि जलवायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जानते हैं। सम प्रकाश तम पाख दुह, नाम भेद विधि कीन। सस शोषक पोषक समुझे, जग जस अप जस दीन। सम प्रकाश तम पाख दुह, नाम भेद विधि कीन। सस शोषक पोषक समुझे, जग जस अप जस दीन। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल पक्ष और दूसरे का नाम कृष्ण पक्ष रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला, दूसरे को उसको घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया। जड़ चेतन जग जीव जत सकल राममय जाने, वंदम सबके पद कमल सदा झोर जुग पान। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राममय जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव धनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व, वंदम किन्नर रजनिचर कृपा करऊ अब सर्व। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आगर 4,84,000 जाति जीव जल थल नभवासी, सिय राममय सब जग जानी, करहूँ प्रणाम जोर जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के श्वेतज अंडज उद्भिज जरायुज झील जब जीव जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं, उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीता राममय जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जान कृपा कर किंकर मोहु, सब मिल कर रहूं झाड़ जल छोहु। निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, ताते विनय करऊं सब बाही। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करन चाहूँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोर चरित अवगाहा। सूझन एकऊ अंगयो पाऊ, मन मति रंक मनोरथ राऊ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र था है, इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। मत अति नीच ऊंचे रुच आछी, मत अति नीच
ऊंची रुचि आछी चाहिय अम्हिय जग जोरयन छाछी। क्षमे हैं सहजन मोरे ठेठाई, सुने हैं बाल बचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीच है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ठेठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल बचनों को मन लगाकर सुनेंगे। ज्यों बालक कह तो तर बाता, सुनहि मुदित मन पितु अरु माता। हसे हैं कूर कुटिल को बेचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तब उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। निज कवित्य के ही लागय, निज कवित्य के ही लागन नीका। सरस होहु अथवा अति फीका, जिबर भनित सुनत हर साही। तेवर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी अपनी कविता किसी अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं हैं। जग बहु नर सर, जग बहु नर सर सरिसम भाई। जे निज बाड़े बढ़य जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखी पूर विधु बाढ़य जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। भाग छोट अभिलाष बढ़, करऊं एक विश्वास। पई हैं सुख सुन सुजन सब, खल करे हैं उपहास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पाएंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। बोलिए राजा रामचंद्र भगवान की जय।